चंबा जिला में बढ़ते कोरोना के मामलों को देखते हुए जिला प्रशासन ने एहतियात के तौर पर जिले में चल रही सभी मेडिकल की दुकानों के दुकानदारों को निर्देश जारी कर दिए हैं कि कोई भी दुकानदार किसी भी व्यक्ति को सर्दी जुकाम या फिर अन्य किसी संबंधित बीमारी की दवाई ना दें। उपायुक्त चंबा डीसी राणा ने कहा कि ऐसा इसलिए किया गया है कि अधिकतर लोग छोटी मोटी बीमारी जैसे कि सर्दी का होना, जुकाम का लगना या फिर खांसी जैसी बीमारी को लेकर खुद ही दवाइयां लेना शुरू कर देते हैं, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। उन्होंने कहा कि अब इसके लिए हर एक मेडिकल दुकानदार को इसका लेखा जोखा रखना होगा। जो कोई इस बीमारी से संबंधित दवाई को उनकी दुकान से लेता है, अतः ये अनिवार्य होगा। उन्होंने कहा कि अगर कोई दुकानदार इसका उल्लंघन करता है तो उसके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। हम सभी जानते हैं कि जो कोविड है वो अपने बड़े पीक पे है और ये भी ध्यान में हमारे आया कि कुछ लोग जो हैं वो सामने नहीं आ रहे हैं टेस्ट करवाने और अपने लेवल पे जो है वो दवाइयों की दुकानों से जो है वो दवाइयाँ खरीद रहे हैं, चाहे वो सर्दी जुकाम की या फ्लू से रिलेटेड है। तो ऐसे लोगों की पहचान होना बहुत ज़रूरी है ताकि उनका समय रहते जो है उनको पहचाना जा सके और उनका टेस्ट किया जा सके और यदि वो कोविड पॉजिटिव है तो उनका इलाज कर सकें। तो एक निर्देश दिए गए हैं कि इस तरह का जो भी लोग केमिस्ट शॉप पे आते हैं तो उनका रिकॉर्ड रखा जाए ताकि उन लोगों की पहचान की जा सके और उनको टेस्ट किया जा सके और यदि वो कोविड पॉजिटिव निकलते हैं तो उनकी इसमें रहते जो है वो जो उनका इलाज है वो किया जाए। इससे हमें कोविड को कंट्रोल करने में जिले में मदद मिलेगी और मेरा लोगों से ये अनुरोध भी है कि वो अपने लेवल पे जो है वो सेल्फ मेडिकेशन ना करें। ये ख़तरनाक हो सकता है और यदि आपको आज के समय में सर्दी जुकाम है, खांसी है या बुखार है तो आप ये मान के चलें कि ये कोविड के कारण ही होगा जब तक कि टेस्ट में ये प्रूव ना हो जाए कि आपको कोविड नहीं है। तो इसको हल्के में ना लें और यदि हम समय रहते टेस्ट करवा लेंगे, अपनी जांच करवा लेंगे तो जिस तरह से हम सभी जानते हैं कि अधिकतर लोग जो हैं इस बीमारी से बच जाते हैं और बहुत कम लोग जो समय पे अपना जांच नहीं करवाते, लेट हॉस्पिटल पहुंचते हैं, उनको ज़्यादा संकट